अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अल हबीब बन्नू ऑटो से शकील आपकी खिदमत में हाजिर है। आज बहुत देर के बाद दोबारा हमें चांस मिला है वीडियो बनाने का। तो इंशाअल्लाह मसरूफियात की वजह से जो है ना हम आपसे रब्ता नहीं कर पाए, वीडियो नहीं बन पाई, हमारी कुछ मसरूफियत ऐसी थी। तो आज हम आपको रूसी बिलास ट्रैक्टर के बारे में, एक ट्रैक्टर आइटम है वो बताते हैं जी। ये जो मेन स्विच है ना, रूसी का मेन स्विच, इसको बैटरी स्विच भी बोलते हैं। ये अक्सरियत जो है ना, ये दुकानदार हजरात से, ये ड्राइवर हजरात से ये स्विच जो है ना ख़राब हो जाता है। हमने इसके मुतबादिल एक बहुत अच्छा और बेहतरीन स्विच निकाला है। कभी किसी का ये स्विच में बटन टूट जाता है, ये ख़राब हो जाता है, इसके मुकाबले में हमने इस बहुत अच्छा बेहतरीन स्विच चाइना से इम्पोर्ट किया है। ये हम आपको बताते हैं। ये इंशाअल्लाह आप एक स्विच एक मरतबा इस्तेमाल करेंगे तो फिर इस स्विच को भूल जाएंगे आप। ये देखें, इसमें कॉपर के ये बोल्ट लगे हुए हैं इसको, और इसके मेन स्विच की जगह पे ये हमने इस क्वालिटी को रिड्यूस किया है। इंशाअल्लाह हम आपको इसको चेक करवाते हैं। देखिए जी, ठीक है जी। अच्छा, जिस दुकानदार हजरात ने हमसे इसकी डिमांड करनी है, या कोई कस्टमर हजरात ऐसे हैं जो हम तक नहीं पहुंच सकते, तो आप अपने करीबी ही दुकानदार से हमारा अपना व्हाट्सअप कार्ड नंबर और एड्रेस वगैरह हमें सेंड करवाएं। इंशाअल्लाह हम आपको ये डिलीवर कर सकते हैं जी। ठीक है जी। ये बहुत पायदार और मुनफिज चीज़ है। इंशाल्लाह ये फिट करने के बाद आपको जो है ना ये इसकी परेशानी नहीं होगी बैटरी स्विच की। और जिन साहब ने हमारे से रब्ता करना है, हमारा व्हाट्सअप नंबर नोट कर लें, 0323473324। और जिन साहब ने हमारे साथ दुकान पर रब्ता करना है, ऑटो मार्केट अंदर आ जाएँ, मदीना मस्जिद के सामने, अल हबीब बन्नू ऑटोस, बदामी बाग सेंटर, बदामी बाग, लाहौर। अल्लाह हाफिज़।